हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एडुसेट क्लासेस। टुडे आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट दी संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन बिकॉज इंडिया अटेंडेड द SCO समिट एंड दिस वाज अ 20th समिट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड इट वाज अ थर्ड फॉर इंडिया सिंस इंडिया बिकेम अ मेंबर इन 2017। अर्लियर इंडिया वाज एन ऑब्जर्वर स्टेट एट द SCO सिंस 2005। सो इंडिया बिकेम मेंबर, इंडिया एंड पाकिस्तान बोथ बिकेम मेंबर इन 2017। So let's have a brief discussion about the Shanghai Cooperation Organization. It is an permanent intergovernmental international organization. It is an Eurasian political, economic, military organization aiming to maintain peace, security and stability in the region. It was established in 2001 and its official language are Russian and Chinese. Earlier, before 2001, it was known as Shanghai 5, which includes Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan. Later, Uzbekistan joined in 2001 and the Shanghai 5 was renamed as Shanghai Cooperation Organization. India and Pakistan became member in 2017. Countries which are member of Shanghai Cooperation are 8 countries. These are Russia, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, China, Pakistan and India. Belarus, Afghanistan, Iran and Mongolia are the observer states. And dialogue partners are Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Nepal, Turkey and Sri Lanka. What are the objectives of Shanghai Cooperation? Its objectives are strengthen the mutual trust among the member states, promoting economic cooperation in politics, trade, economy, research and technology, enhance ties in the sectors like education, energy, transport, tourism, environmental protection, etc., maintain and ensure peace, security, stability in the region, and establishment of the democratic, fair and rational new international politics and economic order. If we talk about the importance of SCO, so SCO is important because it covers the 40% of the global population and 20% of the global GDP and also the 22% of the world landmass. So that is why SCO become important. Next is the structure of Shanghai Cooperation Organization. Shanghai Cooperation Organization includes Head of State Council, Head of Government Council, Council of Minister for Foreign Affairs, Regional Anti-Terrorist Structure and SCO Secretariat to Beijing. SCO Secretariat is in Beijing. This you need to remember this Shanghai Cooperation Organization का जो headquarter है वो Shanghai में नहीं है, Beijing में है। और जो BRICS nations में जो National Development Bank है उसका headquarter है Shanghai में। okay, ठीक है। so head of the state council जो है वो mainly इस supreme SCO body होती है जो internal functioning है SCO की, उस वो head of state councils के द्वारा की जाती है and its interaction with the other states से national organisations से और जो international issues हैं उस पे discussion होता है इसमें, ठीक है। next is head of government council होती है that वो budget को approve करती है and consider and decide upon the issues, economic sphere से related जो issues हैं of interaction with within SCO. Council of Minister of Foreign Affairs के जो रहते हैं वो day-to-day activities में discussion होता है, जो issues हैं उन पर discussion होता है। RETS का main काम होता है to combat terrorism को ख़त्म करना है, separatism, extremism को, ठीक है। इसका अगर operations देखें तो initially जो SCO था वो initially एक intra-regional efforts to curb terrorism, separatism, extremism में ही देखता था Central Asian region में। 2006 में इसने अपने area को expand करके ये एंटी ड्रग ट्रैफिकिंग का भी इश्यूज़ को देखने लगे एंड सोर्स एज अ सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग ग्लोबल, ठीक है। इसके अलावा 2008 में इसने जो पाकिस्तान में स्टेबिलिटी के लिए जो पार्टिसिपेशन पाकिस्तान में स्टेबिलिटी लाने के लिए भी पार्टिसिपेट किया था। इसके अलावा
2003 में SCO members have signed the 20-year program of multilateral trade and economic cooperation for establishment of free trade zone within the territory under the SCO member states. What are the challenges for SCO? तो first challenge उसका ये है कि combat terrorism, extremism, separatism, drug and weapon trafficking and illegal mining. And second challenge is कि SCO जो geographically SCO countries जो हैं वो आपस में close हैं, but उन countries के बीच में diversity बहुत है, उनकी history में, background, language, national interest, form of government, wealth, culture, इसकी वजह से कोई भी decision लेने में बहुत सारी problems आती हैं. So decision making became a main challenge. Importance for India, why SCO important है India के लिए, because India security की बात करता है, तो REDS के through India can improve the counter terrorism ability by working towards the intelligence and sharing law enforcement and developing best practices and technology. Through SCO, India can also work on the anti-drug trafficking जो होती है उस पर भी रोक सकता है, arms का proliferation होता है इन सबको भी रोक सकता है, कम कर सकता है. energy sector में वैसे हम इंडिया जो है वो energy deficient country है. okay, and जो SCO members में central asian countries हैं वो energy रिच इन एनर्जी सेक्टर में, मतलब कि वहाँ पे एनर्जी, नेचुरल ऑयल, वहाँ पे रिसोर्सेज ज़्यादा है. तो इट इज़ एन अपॉर्चुनिटी टू इंडिया टू मीट इट्स एनर्जी रिक्वायरमेंट थ्रू द रीजनल डिप्लोमेसी. इसके अलावा इंडिया जो इंस्टॉल पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, जैसे तापी हो गया, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, इंडिया पाकिस्तान इंडिया सॉरी ईरान पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन प्रोजेक्ट है, इस पर भी इंडिया डिस्कशन कर सकता है एंड कैन गेट अ मच नीडेड पुश थ्रू द SCO के थ्रू. ट्रेड की बात करें तो इंडिया को डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में है, उसके अलावा एक ऑल्टरनेट रूट है SCO सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में जाने का. इकोनॉमिक टाइज बढ़ सकते हैं इंडिया को, इंडिया को मार्केट मिल जाएगा फॉर इंडियाज़ IT सेक्टर, टेली कम्युनिकेशन, बैंकिंग, फिनेंस एंड फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ के लिए. जियोपॉलिटिकल अगर इंटरेस्ट देखें तो इंडिया की जो एक्सटेंडेड नेबरहुड पॉलिसी है उसमें जो SCO है, इंडिया कैन गेट एन अपॉर्चुनिटी टू परस्यू अ कनेक्ट ए सेंट्रल एशियन पॉलिसी से कनेक्ट कर सकता है. जो इंडिया की एक्सटेंडेड नेबरहुड पॉलिसी है उसमें भी मदद मिलेगी. एंड प्लेटफॉर्म, इट इज़ अ प्लेटफॉर्म फॉर इंडिया टू साइमल्टेनियसली इंगेज विद इट्स ट्रेडिशनल फ्रेंड रशिया से और राइवल्स जो चाइना एंड पाकिस्तान है उससे भी वो डायरेक्टली साइमल्टेनियसली इंगेज कर सकता है. मेन चैलेंज क्या है SCO मेंबरशिप का फॉर इंडिया के लिए, क्योंकि इसमें पाकिस्तान ने भी रिसेंटली ज्वाइन किया है, तो ये मेन चैलेंज है इंडिया के लिए. और सेकंड एक चैलेंज ये है कि जो इसमें मेजर कंट्री रशिया और चाइना है वो एंटी वेस्टर्न है, और इंडिया किसी भी कंट्री का ऐसे अगेंस्ट में नहीं बोलता है, एंटी वेस्टर्न नहीं है. तो इंडिया को एक बैलेंस बनाना पड़ेगा, इंडिया को कैसे मैनेज करना है कि इंडिया या तो उसको इधर डायल्यूट इट्स ग्रोइंग पार्टनरशिप विद द वेस्ट के साथ, और या तो इंडिया को बैलेंसिंग एक्ट बना के चलना पड़ेगा. सो अपार्ट फ्रॉम दैट, अभी जो 20 समिट हुई थी रशिया ने चेयर किया था, इसमें रशिया ने एक मॉस्को डिक्लेरेशन रिलीज किया था, डिक्लेरेशन जिसमें जो रिफ्लेक्ट करेगा द ब्रॉड एजेंडा फॉर द नेक्स्ट 1 ईयर के लिए. और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने SCO समिट में जो मेन फोकस रहा है प्राइम मिनिस्टर का, ये था कि हमें टेरिटोरियल इंटीग्रिटी बना के चलनी है. ऑल द मेंबर्स नेशंस शुड रिस्पेक्ट ईच अदर्स ऑल द मेंबर नेशंस शुड रिस्पेक्ट ईच अदर्स टेरिटोरियल इंटीग्रिटी एंड टेरिटोरियल इंटीग्रिटी इंटीग्रिटी की बात करिए. और इंडिया हैज इंडिया ने बोला है कि हमारे हिस्टोरिकल एंड कल्चरल टाइज हैं SCO कंट्रीज़ के साथ, तो हमें अपनी कनेक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए, टू इनहांस द कनेक्टिविटी, इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू रिस्पेक्ट द सॉवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ वन अनदर. क्योंकि अभी चाइना इंडिया में जो लद्दाख रीजन में बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहे हैं, ठीक है, उसके अलावा सॉवरेनिटी की बात क्यों करिए, क्योंकि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो चाइना कंस्ट्रक्ट कर रहा है तो उस पर इशूज़ है, क्योंकि वो इंडिया से होते हुए निकलता है. उसके अलावा इंडिया ने बोला है
कि ये बहुत अनफॉर्चुनेट कंडीशन है कि कुछ कंट्रीज़ जो हैं वो बायलेटरल इश्यूज़ को SCO एजेंडा में उठा रही हैं, विच इज़ अल्टीमेटली अ वायलेशन ऑफ SCO चार्टर एंड संघाई स्पिरिट। तो हमें बायलेटरल इश्यूज़ को इसमें नहीं देखना है। ओके, एंड इसके अलावा इंडिया ने COVID-19 पैंडेमिक के टाइम पे जो फाइनेंशियल असिस्टेंस जो नेबरिंग कंट्रीज़ को प्रोवाइड किया है उसके बारे में भी बताया है, और मेडिकल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया है नेबरिंग कंट्रीज़ को। तो ये सब भी की हाईलाइट रहे थे डिस्कशन के। दैट इज़ इट फॉर द डे फ्रेंड्स। आई होप यू हैव लर्न समथिंग न्यू थ्रू दिस वीडियो, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस। बाय बाय।